नमस्कार दोस्तों, अभी सिविल कोर्ट का टाइपिंग अभी हुआ है, यानी कि कोर्ट रीडर जो पोस्ट था उसके लिए। और 9 और 10 तारीख को टाइपिंग कंडक्ट किया गया था, जिसमें बहुत सारी शिकायतें हैं लड़कों का। और कहीं कहीं एग्ज़ाम में लड़का लोग विरोध भी किया, सेंटर पे ही विरोध किया, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं लिया गया है। ठीक है, उन्हीं सब चीज़ों पे बात करेंगे इस वीडियो में। जैसे देखिए, टाइपिंग जो है, अभी तक हम जितना सारा एग्ज़ाम दिए हैं टाइपिंग का खास करके, उसमें सबसे घटिया क्वालिटी का जो टाइपिंग जो हुआ है, घटिया टाइप का, वो कोर्ट क्लर्क यानी कि अभी जो हुआ है उसी का हुआ है। ठीक, कोर्ट रीडर का, जिसमें आपको ना सॉफ्टवेयर का कुछ सही से पता था, कैसे टाइपिंग होगा पहले से वो तो खैर किसी को पता था भी नहीं। एक तो जो भी फ़ॉन्ट दिया गया था या जो मतलब रेमिंगटन गेल पे जो टाइपिंग होगा, वो जस्ट 3 या 4 दिन पहले बताया गया था कि हम इस पे टाइपिंग लेंगे, पहले से कुछ ऐसा था नहीं। ठीक, दूसरा चीज़ है कि इसमें इतना एसओज आया है टाइपिंग होने में कि लड़का लोग जो है एकदम पूरी तरह से जो है परेशान हो गया था टाइपिंग के दिन। टाइपिंग यानी कि 9 और 10 तारीख को, जिसमें आप देखिए कि टाइपिंग में जो है, एक तो पहले स्क्रॉलिंग, चलिए स्क्रॉलिंग नहीं था, हाई स्क्रॉलिंग नहीं था, चलिए ठीक है, स्क्रॉलिंग का कोई इशू नहीं है, लेकिन हाईलाइट्स रहना चाहिए था टाइपिंग में। हाईलाइट, बिना हाईलाइट के हम फर्स्ट टाइम जो है ये एग्ज़ाम दिए हैं। पहले आपको पिछला जब एसएससी एलडीसी का टाइपिंग दिए थे, और दूसरा जो है बिहार एसएससी का टाइपिंग दिए, वो सब में जो है आपको वो सब कंडक्ट कराया था, ठीक ठाक से कंडक्ट कराया था। ठीक है, सेंट्रल लेवल वाला एग्ज़ाम देखिए, एक तो जो इसका जो टाइपिंग लिया है ना, ये लोकल जो संस्था होता है ना, वो टाइपिंग लिया है। लोकल संस्था मतलब लोकल जो इंस्टीट्यूट वाले होते हैं टाइपिंग, वो उस टाइप का, मतलब इसमें कोई ये नहीं है कि हाँ कोई बड़ा जैसे आपको एसएससी का लेता है टाइपिंग, या और कोई बड़ा जो एग्ज़ाम होता है उसका टाइपिंग लेता है, उस टाइप का तो संस्था था नहीं, छोटा मोटा था। ये लोग तो हमको लगता है कि अंदर से कुछ सेटिंग वेटिंग भी कर लेते होंगे। और कई एक सारे लड़कों का कॉल आते रहता है कि हाँ यहाँ पे इस तरह से उस तरह से हो रहा है। खैर उस पर बात नहीं करेंगे। मेनली जो है टाइपिंग पे बहुत सारे लड़कों के साथ इशू हुआ है। जो भी लोग टाइपिंग में अपना पहले से जिसके पास 60 स्पीड था, जो टाइपिंग इंग्लिश 60 था, 55 था, 50 प्लस था, और जो लड़का टाइपिंग जो है हिंदी में वो 30 प्लस 35 प्लस कर रहा था, 40 के अप्रॉक्स कर रहा था, उन लोगों के साथ भी जो है प्रॉब्लम खड़ा हुआ है। लेकिन और कुछ उसी में ऐसे लड़के होंगे जो टाइपिंग कर लिए होंगे। तो अब ये बात अब ये है कि कुछ लोग इसको बोल रहे हैं कि नहीं कैंसिल होना चाहिए। तो भाई सबसे पहले हम ये बोलना चाहते हैं कि टाइपिंग हम भी जानते हैं, किसी एक के साथ भी अगर न्याय नहीं होता, अन्याय होता है, तो जो है उसके साथ न्याय होना चाहिए। ठीक, तो अभी क्या कर सकते हैं इसमें, अभी ये कर सकते हैं कि जितने सारे लड़के हैं जिनको जो है प्रॉब्लम हुआ है, जो भी इशू हुआ है, वो एक एप्लीकेशन, हैंड रिटेन एप्लीकेशन बढ़िया से जो है लिख करके सिविल कोर्ट को जो है जा कर के दीजिए। सिविल कोर्ट के ऑफिस में जो है जा कर के जो है उनको दीजिए, कमेटी को दीजिए। और ये मात्रा जो है 8000 अगर लड़का है, 8000 समथिंग लड़का है, तो कम से कम 2500 से 3000 वहाँ एप्लीकेशन जाना चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि 10-20 एप्लीकेशन गया तो भाई 10-20 एप्लीकेशन जाने से कुछ होगा नहीं। और जो लड़के मतलब दूर होंगे या किसी अदर स्टेट से आए होंगे, वो नहीं आ सकते, कम से कम वे मेल करें, ईमेल आईडी पे जो है मेल करें। जो सिविल कोड का जो ईमेल आईडी है उस पर जो है जा कर के मेल करें, बढ़िया से लिख करके जो भी आपके साथ इशू हुआ है, अपना रोल नंबर भी दीजिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है, पासवर्ड, ये सब जो है उसमें मेंशन करके, और जो आपके साथ इशू हुआ है वो सिविल कोर्ट को जो है, जो कमेटी है उसको जो है ये जो है आप लोग एप्लीकेशन दीजिए, ईमेल आईडी पे मेल कीजिए। ठीक, दूसरा कोई फ़िलहाल जो है दिख नहीं रहा है क्या किया जा सकता है, क्योंकि अभी इलेक्शन भी चल रहा है। तो ठीक है, अभी फ़िलहाल जो है इतना कीजिए, देखिए आगे एक्शन क्या, मतलब उधर से रिप्लाई आता है कोर्ट के साइड से, क्योंकि ये समस्या जो है बहुत लड़कों के साथ हुआ है, मास लेवल पे हुआ है। कुछ लड़के जो है वो कह रहे हैं कि नहीं मेरा सब ठीक हुआ है, तो खैर उन लोगों को छोड़ दीजिए। जो लड़के जिनके साथ प्रॉब्लम हुआ है वे लड़के जो है अपना
ये काम कीजिए, इतना जो है कर सकते हैं आप लोग। बाकी जो है जो होगा सो आगे फिर देखा जाएगा। देखिए आगे क्या होता है। लेकिन देखिए कुछ लड़के बोल रहे हैं कि सर आप जो है मतलब भाई हम लड़के के सपोर्ट में रहते हैं हमेशा। आप अगर मेरा रिकॉर्ड अगर जानना चाहते हैं तो पीछे वाला वीडियो आज से 3-4 साल पहले वाला वीडियो जा कर के देखिएगा। वहाँ पे हम कितना प्रोटेस्ट किए हुए हैं, कराए हुए हैं। लेकिन असल में जानते हैं, आप अगर फिजिकल प्रोटेस्ट की बात करते हैं ना, 2-4 लड़का भी वहाँ पे नहीं पहुँचेगा। केवल जो है आपको यूट्यूब के नीचे कमेंट सेक्शन में और मोबाइल पे बोलेगा कि आएंगे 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 या जाएंगे जाएंगे जाएंगे, कोई नहीं जाता है। तो इसलिए जो है फिजिकल प्रोटेस्ट तो पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि यहाँ बहुत कम मात्रा में लड़के भी हैं और इस तरह से है। हाँ, इसके बाद अगर नहीं सुनवाई होता है तब आगे कोई और स्टेप ले सकते हैं, तो वो अलग चीज़ है। लेकिन फ़िलहाल जो है आप ईमेल आईडी पे मेल कीजिए। और दूसरा जो है फिजिकल जा कर के देखिए, अब यहाँ पे ये भी सवाल है, फिजिकल भी जा कर के कितना लोग एप्लीकेशन देता है, ये भी जो है सोचने वाली बात है। तो आप लोग फिजिकली जा कर के एप्लीकेशन सबमिट कीजिए। आपका जितना सारा इशू आया है उन सभी इशूज़ पे, ठीक है। तो फिलहाल आप इतना काम कीजिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।